हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज मी योर ब्रदर दानिश। होप करता हूँ सारे भाई बढ़िया होंगे। मैं बहुत बढ़िया हूँ। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। पीछे खड़ी है अपनी ब्लैक पैंथर, जैसे कि आपको पता है। और ये लगा लो, आज की वीडियो अगर आपने पूरी देख ली ना शुरू से एंड तक, तो आपके जितने भी डाउट्स है ना बाइक को परचेज करने के लिए, बाइक को मेंटेन करने के लिए, बाइक के लिए जो भी आपके मन में एक अच्छे थॉट्स या बुरे थॉट्स आ रहे हैं, वो सारे क्लियर हो जाने वाले हैं। क्योंकि बाइक के बारे में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ डिटेल के अंदर। क्योंकि आपको पता है मैंने इस बाइक से ना सच पास भी करा है सोलो, और ग्रुप राइड करी है मैंने लद्दाख की, और ये लगा लो हनौल भी किया, और मैं न जाने कहाँ कहाँ चला गया इसको लेके। लेकिन मुद्दा ये आता है कि अभी मेरे को इससे और भी जर्नी कवर करनी है। जैसे कि आपको पता है मेरा नाम दानिश रहने वाला है, चैनल का नाम दानिश जर्नी रहने वाला है। तो हमारी जर्नी में जुड़ने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा आने वाली वीडियोस के लिए। और प्लस ये है कि हमारी जर्नी में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और जानने को मिलेगा। तो बेसिकली आज की वीडियो जो है फुल डिटेल वाली होने वाली है, क्योंकि सारी डिटेल जो है ना इस बाइक की रहने वाली है, हीरो एक्सट्रीम 125R की। तो ये रहने वाली है बाइक की। आप देखते हैं प्रोफाइल, देखते काफी अमेजिंग लग रही है। साइड से लुक चेक कर लो, कितना अमेजिंग सा आ रहा है। मतलब ये पहली एक ऐसी बाइक है 125 कैटेगरी के अंदर जो लगती नहीं है 125 की है ये बाइक। और कसम से लुक जो है काफी क्लियर रहने वाले हैं। अभी तक ये लगा लो बजाज ने भी कोशिश कर ली, टीवीएस ने भी कर ली, लेकिन जो है इसको कोई बीट नहीं करता। ऑल्दो अभी रिसेंटली अपडेट हो गई है होंडा की एसपी शाइन 125, लेकिन वही है कि भाई मीटर अपडेट करने से भाई लुक चेंज नहीं हो जाते। और लुक जो है भाई इसके क्लियर थे, हैं और आगे भी रहने वाले हैं। ये नहीं पता कब तक रहने वाले हैं, बट ये है कि आगे भी रहने वाले हैं। ठीक है जी, ये चीज क्लियर है। तो लुक के मामले में भाई टॉप नॉच रहने वाली है। कहीं से कहीं तक आप चेक कर लो, कोई और बाइक इसको बीट नहीं करती 125 सीसी में। अगर कंपेयर करें हम जितनी भी अपनी एनएस हो गई, या फिर अपने क्या नाम है रेडर हो गई, या एसपी हो गई, किसी को भी उठा के देख लो, किसी के भी लुक इतने ज्यादा क्लियर, इतने ज्यादा शार्प नहीं रहने वाले। तो बाइक को आप देख सकते हैं पूरे सिंगल से काफी अमेजिंग लगती है बाइक। ठीक है ना, तो ये तो हो गई लुक्स वाली बात। लेकिन मुद्दा ये आता है जो सबसे मेन है कि भैया माइलेज जो है वो कितनी मिल रही है आपको। क्योंकि देखो भाई पता सीन क्या है, काफी सारे लोग ना बस लेते हैं बाइक माइलेज के लिए, लुक के लिए। तो ये बाइक ऐसी बाइक है जो भाई कंप्लीट पैकेज है, मतलब माइलेज, लुक, परफॉर्मेंस के लिए। ठीक है ना, तो कंप्लीट पैकेज है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो भाई जब मैंने बाइक परचेज की थी ना, आगे मेरे साथ 90 सेक्शन का टायर, पीछे मिला था 120 सेक्शन का टायर। ठीक है ना, तो लद्दाख में इसमें ऐसे लेके गया था, ये लगा लो पहली राइड ही लद्दाख की थी इस बाइक की। तो इसने मुझे 50 टू 55 की माइलेज मुझे प्रोवाइड कराई, सोचो लद्दाख जैसे टेरेन में। तो इस बाइक से मैं जब भी इंप्रेस हो गया था। ठीक है, दूसरी चीज जब मैं दिल्ली आया तो भी ये लगा लो मेरा राइडिंग स्टाइल थोड़ा सा अग्रेसिव रहता, तब भी इसके इंजन ने ना मुझे आराम से 50 टू 55 की माइलेज दी। यहाँ पे भी ये लगा लो कोई दिक्कत नहीं आई। फिर उसके बाद आप लोगों के कहने पे ना मैंने करी इसकी माइलेज टेस्ट, जिसमें मैंने ये जाना कि भैया बाइक की माइलेज कितनी मिलती है। तो ये लगा लो 120 टायर के साथ में अगर मैंने बाइक को स्पीड रखी थी 40-50-60 की स्पीड में चलाया दिल्ली जैसे शहर के अंदर, जो कि ट्रैफिक से खचा खचा रहता है, कई बार ट्रैफिक स्मूथ भी होता है। और ये लगा लो इस बाइक ने मुझे तब भी माइलेज दिया, कितनी गिरी 70 की माइलेज दी, 70 kmpl की। और जबकि टायर से 120 सेक्शन था। ठीक है, काफी लोगों का अचंभा हुआ, कंपनी 66 क्लेम कर रही है, लेकिन मैंने 70 कैसे निकाल दी। तब भी मैंने ये बोलता बहुत कॉन्फिडेंटली कि भैया आप एक काम करो, 10,000 रुपये शर्त लगा लो मेरे से, पीछे बैठ जाना मेरे साथ बाइक पे एज अ पिलियन, और जब मैं सिंगल पे 70 निकाल सकता हूँ तो 60 तो तुम्हारा बैठा के निकाल दूंगा हंस के। कंपनी 66 बोल रही है ना, मैंने सिंगल पे 70 से निकाली थी, और जो कि 100% जेन्युइन माइलेज टेस्ट था। ठीक है, वो हो गया। लेकिन अब मैं आपको लोग एक चीज बता दूं कि अगर ये तो मेरा राइडिंग स्टाइल था कि मैंने किस तरीके से माइलेज निकाली, लेकिन मैं आपको इतना बोल दूं कि कैसा भी आपका राइडिंग स्टाइल हो, ये लगा लो आप अगर चलते हो 4000 या 5000 आरपीएम में, जैसे कि यहाँ पे चेक करो 1 2 3 4 5। ठीक है, तो ये हो गए 4 से 5000 आरपीएम के बीच में अगर आपका आरपीएम रहता है। ठीक है, स्पीड आपकी 40 50 60 तक भी रहती है, तो आपको 100%, चाहे आपके राइडिंग स्किल जीरो हो या फिर आप राइडिंग स्किल के मामले में हीरो हो जस्ट लाइक मी, तो ये लगा लो आपको आराम से 50 टू 55 की माइलेज बहुत प्यार से मिल जाएगी। ज़्यादा भी दे देगी, लेकिन इतनी मान के चलो। अब ये सोचो कि 1 लीटर में अगर आप 55 किलोमीटर चल रहे हो ऐसे लुक के साथ में, तो भाई कहीं से कहीं तक कोई माड़ी नहीं है बाइक, बहुत बढ़िया है। ठीक है, अब आती है बात कि भाई मैंने 190 डलवा रखा टायर, तो मेरे को कितनी माइलेज मिल रही है। तो मैंने इस टायर के साथ भी जो माइलेज टेस्ट किया है दोस्तों, उसमें भी मेरे को पता कितनी माइलेज मिली थी, 62.7 kmpl 1 लीटर में दोस्तों। तो ये बहुत बड़ी बात होती है ऐसी बाइक के साथ में, 190 टायर के साथ में 62 की माइलेज मिलना बहुत बड़ी बात होती है। इतना तो मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था, लेकिन इन्हें दे दिया। कुल मिला के ये माइलेज के मामले में हीरो है भाई, जो कंपनी का नाम है ना वो माइलेज के मामले में है। ठीक है, दो चीज क्लियर हो गई, लुक्स और माइलेज क्लियर है हमारी। अब काफी लोग परेशान हो रहे हैं इंजन की नॉइस के ऊपर, कि भैया यहाँ से ना इंजन की नॉइज आ रही है। एक भाई का कमेंट आ रहा है पिछले 2 वीडियोस में कि भाई कुछ ना टूट गया ऐसा लग रहा है, आवाज किड़ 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 आ रही है। तो मैं आप लोगों को बोलूँ, अगर ऐसी कोई भी आप चीज देख रहे हो, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो इंजन नॉइजिंग की, तो आपको कुछ नहीं करना दोस्तों, बिल्कुल मत घबराओ। आपकी गाड़ी जो है अंडर वारंटी रहने वाली है। ठीक है ना, कुछ नहीं करना, आपने सर्विस सेंटर लेकर खड़ी कर देनी है, वहां के टेक्नीशियन को दिखाओ कि भैया ये आवाज आ रही है, वो 100% रिजॉल्व करके देंगे आपको। नहीं करते तो सीधी सी बात है, जो सर्विस सेंटर के मैनेजर होते हैं ना, ठीक है ना, उनके पास जाओ, उनसे कंप्लेंट करो, और आपकी बाइक का काम फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। डोंट वरी अबाउट इट। अब बात आती है कि भाई मेरी बाइक जो है वो कितनी चल चुकी है, पहले मैं आपको वो दिखा दूँ। ये चेक करो गाइस, 11,200
68, मतलब कि 11,268 किलोमीटर मेरी बाइक टोटल ड्रिवन हो चुकी है अभी तक। फटाफट से ना आपको मैं अपने इंजन की आवाज़ सुनाता हूँ कि भाई मेरे इंजन में आवाज़ आ रही है या नहीं। पहले बाइक को कर लेते हैं स्टार्ट। ठीक है जी, मैं माइक जो है अपना इंजन के पास ले आता हूँ और आप सुन लो मेरे इंजन की आवाज़ कैसी आ रही है। आपने सुन ली इंजन की आवाज़ विदाउट एक्सीलेटर। अब मैं आपको ना एक्सीलेटर देकर आवाज़ सुनाता हूँ इंजन की, तब आप समझोगे कि हाँ भाई किस तरीके से आवाज़ आ रही है, किस तरीके की नहीं। लेकिन ये सोचो कि जिस तरीके से मेरा राइडिंग स्टाइल है उसके हिसाब से तो इंजन मेरा खराब हो जाना चाहिए तब तक, लेकिन अब तक खराब नहीं हुआ ना, क्योंकि भाई देखो क्या है कि हमने अच्छे से मेंटेन कर रखा है। और दूसरा ऐसा नहीं है कि सारी बाइकें खराब हैं, कुछ कुछ बाइकें डिफॉल्टी हो जाती हैं। जैसे कि अगर मैं बोलूँ उस भाई की जिसकी बाइक कमेंट आ रहा है कि इंजन को टूट गया है, तो हो सकता है उसकी बाइक में मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हो, तो वो ठीक हो जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो फटाफट से ना एक बार अपनी इंजन की आवाज़ सुनाता हूँ आपको एक्सीलेटर देके, ठीक है स्ट्रेट। सुनिए आपने इंजन की आवाज़, मतलब मैंने 9000 आरपीएम तक में लेके गया इंजन को, रैव कर रहा था, हाई रैविंग कर रहा था। तो आपने इंजन को सुन ली, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि इंजन काफ़ी स्मूथ रहने वाला है। अब स्मूथ रहने के दो कारण है जो स्पेसिफिक रीज़न है, बहुत ज़्यादा अहम रोल प्ले करते हैं। वो है भाई टाइम टू टाइम सर्विस कराना, ठीक है, इंजन की अच्छे से केयर करना। तो ये चीज़ें होती है जिसके वजह से इंजन बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है माशाल्लाह से। भाई टचवुड, दूर से मैं वुड को चूम लिया मैंने, कुल मिला के ये नजर ना लगे। तो मैं आपको बस इतना बोलूंगा, अगर आपकी बाइक से कोई बैड साउंड आ रही है, कोई नॉइजिंग आ रही है फालतू की, जो कि आपको लग रहा है कि यार कोई तो लफड़ा है बाबा, तो आप कुछ मत करो, निश्चिंत होकर जाओ नियर बाय ऑथराइज सर्विस सेंटर और वहां जाके ये चीज दिखाओ, कंप्लेंट करो। वो लोग फ्री में ठीक करके देंगे, उनकी भाई जिम्मेदारी है ठीक करने की। 5 साल की वारंटी होती है, 50,000 किलोमीटर या फिर 5 साल, ये दोनों चीजें होती हैं। अभी ना तुम्हारी बाइक 50,000 चली होगी और ना ही 5 साल बाइक को लॉन्च हुए हुआ है, तो डोंट वरी अबाउट इट। सर्विस सेंटर सर्विस कराते रहो टाइमली, एंड उसके बाद जो है सारी जिम्मेदारी उन लोगों पे छोड़ दो, वो लोग आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ठीक करके देंगे। ठीक है, ये चीज़ भी खत्म। अब दूसरी चीज़ आती है लीकेज के ऊपर, वो आपको बता देता हूँ, दिखा देता हूँ। काफ़ी लोगों का कहना ये है मेरे से कमेंट्स में कि दानिश भाई हमारे इंजन ऑयल ना लीक हो रहा है इंजन में से कहीं कहीं जगह से, ठीक है, तो आप बताओ कि आपकी गाड़ी से हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो आपको मैं दिखा दूं अपने इंजन की कंडीशन। मैंने आज से कम 2 महीने पहले भी इस चीज़ के ऊपर कवर किया था इंजन अपना, आज फिर दोबारा कवर कर रहा हूँ। देखो इंजन ना पूरा का पूरा ड्राई पड़ा हुआ है, ठीक है, अभी इसमें कोई लीकेज नहीं है। ऑल दो नीचे देखो, अगर ड्राई, अगर यहाँ से कोई लीकेज हो रही होती तो शायद नीचे का ड्रॉप आपको देखने को मिल जाती। फिलहाल ये बीडी दिखाई दे रही है तो फिलहाल ये है कि ये चेक करो, पूरे एयरफिन जो है ड्राई पड़े हुए हैं। अभी कुछ दिन पहले क्या हुआ था, मैं गया था अपना मध्य प्रदेश राइड पे, वहां से आने के बाद मैंने नोटिस किया कि यहाँ पे जो रबड़ होती है वाली सील, यहाँ से लीक हो रही थी, जिसकी, और लीक मतलब कि खराब हो रही थी, जिसकी वजह से ऑयल लीक हो रहा था। ठीक है, सील ज्यादा हीट होने की वजह से हार्ड हो जाती है, हार्ड होने की वजह से जो है ना यहाँ से ऑयल लीक होने लगता है, जो कि बहुत नॉर्मल सी बात है। तो अभी क्या सीन था कि ऑयल लीक हुआ यहाँ से, ऑयल लीक होने की वजह से मैंने क्या करा, वीडियो कवर करी, सर्विस कराई इसकी, और सर्विस के टाइम पे मैंने इसको नया रिप्लेस करवा दिया, मतलब कि नया डलवा दिया। ठीक है, तो क्या है कि यहाँ पे देखो कोई हमारी पैकेजिंग वाली लूज नहीं है, कोई यहाँ से लूज नहीं है, कोई यहाँ से लूज नहीं है। तो कुल मिला के ये कि हमारा इंजन यहाँ से ड्राई है। आपको इधर से दिखा देता हूँ एक बार फटाफट से, फिर उसके बाद आपको बताता हूँ करना क्या है। सिंपल सी बात है, कुछ नहीं करना। देखो यहाँ से भी काफी लोगों का ना ऑयल निकल रहा है, यहाँ से भी। ये टाइमिंग चेयर एडजस्टर कवर होता है बेसिकली, यहाँ से टाइमिंग चेयर एडजस्ट होती है या चेक भी होती है, तो ये चीज़ भी यहाँ से लीक हो जाती है कई बार, ये यहाँ से लीक हो जाती है, यहाँ से लीक हो जाती है। तो पहली चीज़ तो ये है कि अगर कभी भी लीक हो रहा है यहाँ से या ऊपर से या साइडों से, तो कुछ नहीं करना, उसकी जो गैस्केट होती है या फिर ओरिंग होती है वो आप रिप्लेस करा दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जब आपका टेक्नीशियन यानी कि मैकेनिक जब चेंज कर रहा होगा, उसको बोल देना अच्छे से बॉन्ड लगा दे, मतलब बॉन्ड लगने वाली जगह पे बॉन्ड लगेगी, और जहाँ पे बॉन्ड नहीं लगता, जहाँ पे डायरेक्ट फिट होती है, जहाँ पे स्टील वाली वो होती है ओरिंग वगैरह, तो वहाँ पे वो लग जाएगी, नॉर्मली वो टाइट हो जाएगी। ठीक है, बट ये है कि सारे जो बोल्ट्स हैं वो इक्वली टाइट होने चाहिए और बराबर टाइट होने चाहिए, और कोई भी लूज नहीं होना चाहिए। तो ये जो है ना ऑयल फिर आपका लीक होना बंद हो जाएगा। देखो मेरे हेड से कहीं से लीक नहीं हो रहा ऑयल, ठीक है, देख सकते हैं आप। कुल मिला के यहाँ से भी देख लो आप, बिल्कुल ड्राई पड़ा है मामला। कुल मिला के ये है कि भाई देखो, देख लिया आपने, अपना इंजन जो पूरा ड्राई रहने वाला है। अगर आपको भी ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो घबराएं ना, सिर्फ कंपनी में जाएं, सर्विस सेंटर में उनको दिखाएं, और ये जो है इसकी ओरिंग या फिर गैसकेट वो चेंज करवा लें, दिक्कत आपकी खत्म हो जाएगी। ठीक है, अब एक जो मेन चीज़ आती है वो आती है भैया बिल्ड क्वालिटी। बंदे ना काफ़ी लोग ये बोल रहे हैं कि इसकी जो बॉडी है वो आवाज़ कर रही है। काफ़ी सारे लोगों के कमेंट भी आए थे,
और प्लस कुछ यूट्यूबर्स ऐसे हैं जो भाई इसके लिए ना वीडियो बना रहे हैं नेगेटिव करके। देखो मेरे को कोई पेड प्रमोशन नहीं है भैया, देखो सीधी बात है, मेरी बाइक है, मैंने बहुत ज़्यादा हार्ड एंड मनी से इसको खरीदा है। और मैं आपको क्लियरली बताऊँ, मैंने इसको फाइनेंस कराया है, जानबूझ के कराया है। 1 साल के लिए 2 साल के लिए, पूरे 3 साल के लिए फाइनेंस कराया है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि भाई देखो मेरी पॉकेट पे भी ज़्यादा बर्डन ना पड़े और ईजिली इसकी EMI चली जाए। और ये बाइक मैंने अपनी हार्ड एंड मनी से परचेस करी है। तो बेसिकली आपको मैं ये बोल रहा हूँ, बाइक में कुछ भी खराब होगा ना भाई, मैं बताऊंगा आपको वीडियो में, ठीक है। बाइक में कुछ भी ऐसा है कि मैं छुपा रहा हूँ तो वो गलती है मेरी, लेकिन सच बताऊँ तो इसमें कोई भी मैं आपको छुपा ही रहा हूँ। हमेशा मेरा एक ही रहा है कि ऑनेस्टी के साथ वीडियो बनाता हुआ आया हूँ, आगे भी बनाता रहूँगा ऑनेस्टी के साथ में। लेकिन मुद्दा ये आता है, अगर बाइक अच्छी है तो मैं अच्छी ही बताऊंगा, गलत है तो गलत बताऊंगा। लेकिन ये है कि ऐसे मेरे को जज मत करना कि भाई कि वीडियो बना दिया आपने, सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव बताया, नेगेटिव कुछ नहीं बताया। भाई नेगेटिव में क्या बताऊँ, नेगेटिव मुझे इस बाइक में कुछ दिखता ही नहीं है। 1-2 चीज़ें हैं वो मैं आपको बता दूंगा लास्ट में। तो अब बात कर लेते हैं बॉडी लाइन के बारे में। बेसिकली बिल्ड क्वालिटी के बारे में लोगों ने ये बोला है कि बॉडी आवाज़ करती है एक्सीलेटर देने पे, बॉडी के अंदर गैप ज़्यादा आ रहा है, ये आ रहा है, हिल रही है बॉडी, ये है वो है। आपको अच्छे से पता है कि मेरी बाइक 11,000 प्लस किलोमीटर चल चुकी है, ठीक है। इस बाइक ने लद्दाख भी कर लिया है, सच पास भी कर लिया है, मध्य प्रदेश राइड भी कर ली, हनौल राइड भी कर ली है, और छोटी मोटी राइडें भी इन्हें कर ली है कुल मिला के। आपको पता है मैं किस तरीके से मैं चलाता हूँ, ठीक है, अगर आप मुझे पहले से जानते हो तो, ठीक है। अब तक तो आपको लगना चाहिए कि मेरी बाइक का जो इंजन पिंजर है वो ढीला हो जाना चाहिए था। तो पहले मैं आपको ये चेक करा दूँ, देखो यहाँ पे जो है कोई भी मेरा वाइजर जो है हिल नहीं रहा, ये चेक करो, ठीक है, एकदम ओके। ये तो खैर मैंने हाथ से टाइट किया हुआ है तो इसको छोड़ दो। ये देखो, देख रहे हो, ये भी एकदम टाइट है, ये जो है ये भी टाइट है, ये भी टाइट है, ये भी टाइट है, ठीक है। और इधर जाओ तो ये भी टाइट है। तो कुल मिला के देखो बॉडी तो ढीली नहीं हुई है। अब बात आती है गैपिंग की, तो यहाँ पे टेप हो रखी है, यहाँ भी टेप है, यहाँ भी टेप है, यहाँ भी टेप है। मुद्दा ये आता है कि गैपिंग देखो आप, जितना यहाँ पे स्पेस है उतना ही स्पेस हर जगह मिलेगा आपको। ऐसा नहीं है कि भाई यहाँ से यहाँ तक में गैप, यहाँ ज़्यादा यहाँ पे कम, समझ लो, अनइवन नहीं हुआ, जैसा था वैसे ही है। सेम एज इट इज यहाँ पे भी जो चीज़ है वो वैसी रहने वाली है। अब बात आती है, कई लोग बोलते हैं ये ना बसते हैं जब एक्सीलेटर देने पे ना, हल्के से वाइब्रेशन आती है, हूँ करते हैं, हूँ टाइप के, आवाज़ सुन लो आप, समझ रहे हो आप, कहीं से कहीं तक ना प्लास्टिक नहीं बज रही है। इसका मतलब ये है कि हर एक पार्ट ना अच्छे से जुड़ा हुआ है, एकदम बढ़िया तरीके से फिक्स्ड है, कुछ समझ रहे हो आप। तो बिल्ड क्वालिटी खराब नहीं है भाई। देखो सीधी सी बात है, ये जो काउल आप देख रहे हो ना, ये बाइक को मस्कुलर बनाने के लिए हेल्प करता है। देखो कितना ज़्यादा शार्प रहने वाला है, ठीक है। अब क्या है कि मेटल के टैंक ना ऐसी शेप हर जगह से नहीं मिल सकती कि मेटल का पूरा टैंक हो, उसमें ये चीज़ ये नीचे हो गई, ये ऊपर हो गई, यहाँ पे ऐसे कर्व दे दिया, तो ये मेटल में पॉसिबिलिटी नहीं है भाई। और है तो बहुत ज़्यादा मतलब कि दिक्कत हो जाती है। इसीलिए ज़्यादातर कंपनी ना बाइक को लाइट बनाने के लिए, मस्कुलर बनाने के लिए ऐसे प्लास्टिक का यूज़ करती है, प्लास्टिक की काउल ऊपर लगाती है, समझ गए आप। अब मुद्दा ये आता है कि अगर तुम्हारे वाइब्रेशन फील हो भी रही है तो उसके लिए रीज़न क्या हो सकते हैं। पहली चीज़ तो क्या है कि जब ये काउल आप ऐसे खोल के पलटोगे ना, तो इसको अटैच करने के लिए ना स्क्रू लगे हैं, पत्तियां लगी हैं, क्लैंप हो गए हैं ना। तो क्या है कि आप खुलवा के, अगर आपको लग रहा है वाइब्रेशन आ रही है, तो सर्विस सेंटर जाएं, इसको खुलवाएं, और खुलवा के अंदर से जितने भी इसके नट बोल्ट्स जो होते हैं, पत्तियां होती हैं, उनको टाइट करवा लो। सही बता रहा हूँ, आपकी वाइब्रेशन खत्म हो जाएगी, ठीक है। अब क्या है कि इसके अंदर अंदर तो टैंक है मेटल वाला, ऊपर ये काउल लगा हुआ है। काउल जो है कितने पीस में, एक पीस ये रहा, ये पूरा ऊपर से यहाँ तक एक पीस, दूसरा पीस, तीसरा पीस, चौथा पीस, तो 4 पीस के अंदर ये टैंक जो है, काउल जो है टैंक का, ये बना हुआ है, असेंबल्ड हो रखा है। अब 4 पीस वाली प्लास्टिक की चीज़ है, वाइब्रेशन होगी ज़्यादा, नीचे से इंजन से वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगी। तो अगर लूज होंगे पैनल तो भाई 100% वो वाइब्रेशन वाली आवाज़ प्रोड्यूस करेंगे, वन वन करेंगे। तो क्या है कि अगर आपकी बॉडी लाइन एकदम कसी हुई है, अंदर से टाइट है, तो आवाज़ खत्म हो जाती है। अगर आपको लग रहा है कि आपकी बाइक में से आवाज़ आ रही है, तो भाई कंपनी ले जाएं, खुलवा के सारे इसके नट बोल्ट जितने भी होते हैं वो टाइट करवा लें, आवाज़ खत्म हो जाएगी। फिर भी आपको लगता है कि आवाज़ नहीं खत्म हो रही, थोड़ी सी लग रही है आपको वाइब्रेशन आ रही है, तो अंदर जो टैंक है उसके ऊपर ना थर्माकोल के पीसेस जो होते हैं वो आप अंदर लगवा के इसको रखवा देना, तो उससे क्या एकदम टाइट हो जाएगा, तो घंटा भी पता नहीं चलेगी आपको वाइब्रेशन, ठीक है। तो वो चीज़ है, ये मैंने अपना एक्सपीरियंस आपको शेयर कर दिया है। तो आपको मैंने इस वीडियो के अंदर 3 चीज़ें बताई जो मेन है। पहला भाई लुक्स, दूसरी माइलेज, तीसरी इंजन के बारे में बता दिया आपको, एंड चौथा आपको बिल्ड क्वालिटी समझा दी है मैंने। उम्मीद करता हूँ ये वाली वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, आपको अच्छी लगी होगी। अब बात आती है कि इसके भाई थोड़े नेगेटिव बता दो। तो नेगेटिव भाई एक तो ये है कि इस बाइक के अंदर लिमिटर जो है ना, कभी तो 117 पे लग जाता है, कभी 120 पे लगता है, कभी 119 पे लगता है। तो लिमिटर का समझ में नहीं आ रहा, हो सकता है ECU से कुछ पंगा हो, तो ECU को मैं भाई चेक करवाऊंगा और उसके ऊपर मैं अलग वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है ना। तो एक तो ये इशू लगता है मुझे इस बाइक के अंदर। और भाई इसके अंदर इशू की बात करूँ तो एक यही है कि बाइक को साइड स्टैंड पे लगा दो ना, तो जैसे कि यहाँ पे देखो पेट्रोल इसमें कितना है, 2 पॉइंट है, ठीक है। अगर मैं इसको साइड स्टैंड पे लगा के
और चाबी ऑन कर दूंगा तो ये लगा लो काफी देर तक ना मुझे पेट्रोल दिखाता ही नहीं है। बाइक सीधी हो गई 1-2 किलोमीटर चल गई तब भी ये दिखाता रहेगा पेट्रोल खत्म है खत्म है खत्म है। तो एक मुझे ये लगता है इसके अंदर बेकार सा। बाकी तो ओवरऑल बाइक पूरी ओके है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ठीक है ना, ये वाली वीडियो यहीं पे एंड करते चलेगी तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। क्योंकि क्या है कि मैं आप लोगों को चाहता हूँ कि आपकी जो हार्ड एंड मनी है वो सही जगह इन्वेस्ट हो। देखो रेडर जो है वो भी अच्छी बाइक है, एनएस भी अच्छी बाइक है और ये तो बहुत अच्छी बाइक है। अब फैसला आपका ये है कि भैया देखो ये बाइक फैमिली के लिए बिल्कुल नहीं बनी, ये बाइक बनी है यंगस्टर को टारगेट करते हुए, वैसे यंगस्टर के लिए बनी है या फिर जो सिंगल पर्सन हो उसके लिए बनी है। तो कुल मिला के ये है कि आप देख लो कि आपका पर्पस क्या है, आपका यूज क्या रहने वाला है, उसके हिसाब से आप ये बाइक ले लेना। अगर आपको फैमिली में यूज करनी है तो जवान लोग हैं तो बैठाओ जो यंगस्टर टाइप होते हैं। अगर आपको लगता है कि ओल्ड एज वाले हैं तो भैया फिर आप ले लो अपनी शाइन या एसपी या फिर रेडर, ये ले लो आप। एनर्जी मत लेना, थोड़ी सी वो भी स्पोर्टी हो जाती है कहीं ना कहीं। बट मुद्दा ये आता है कि ये जो बाइक है ना 125 सीसी कैटेगरी के अंदर सबसे फाड़ लुक वाली बाइक रहने वाली है, ठीक है ना। तो कुल मिला के बस यही था मेरा आज का वीडियो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। काफी मेहनत लगती है यार, तो बस वही था कि यार आप लोगों के कमेंट्स आते रहते तो मैं वही ग्रैब करके वीडियो बना देता हूँ। लेकिन जितना मेरा एक्सपीरियंस बाइक के साथ में या जो मेरे को वैसे एक्सपीरियंस है वो मैंने आप लोगों को शेयर कर दिया है। बाकी आप इसके अलावा कौन सी टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हो बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। बाकी मैं मिलता हूँ इस वीडियो में, टिल देन बाय बाय, लव यू ऑल, राइड हार्ड राइड सेफ, बड़ों की इज्जत करो, खुश रहो, बाय बाय।